आज के समय में सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके जरिए आम इंसान भी पल भर में खास बन जाता है। हाल ही में एक 8 साल की बच्ची का वीडियो सामने आया है जिसकी सुरीली आवाज का हर कोई दीवाना हो रहा है। वीडियो में बच्ची कहीं प्यार ना हो जाए सॉन्ग गाते दिख रही है। वीडियो में गाना गाती बच्ची का नाम मुरी मुरामी बताया जा रहा है, जो छत्तीसगढ़ के नक्सल प्रभावित इलाके दंतेवाड़ा जिले के एक सरकारी स्कूल में पढ़ती है। बच्ची के वायरल हो रहे इस वीडियो को सोशल मीडिया पर खूब प्यार मिल रहा है। कई यूजर इस बच्ची को सुनकर उसकी तुलना भारत की महान गायिका लता मंगेशकर से कर रहे हैं। कुछ ने तो कहा कि बच्ची का टैलेंट उसे एक दिन बड़ा स्टार बना देगा। देखें वीडियो।